Hello students, once again I want to welcome you all in our online training program that is Young Minds Academy. My name is Ritesh, I'm your English coach, and today I'm going to teach you Poetry 9. The name of the poem is Fog, written by Carl Sandburg. Before starting the explanation of this poem, I would like to give you the introduction about the poet. कार्ल ऑगस्ट सैंडबर्ग, ये इनका पूरा नाम है, 1878 to 1961, वॉज एन अमेरिकन पोएट. ये एक अमेरिकन पोएट है, राइटर और एडिटर भी हैं. ही वन 3 पुलिट्जर प्राइजेस, 2 फॉर हिज पोइट्री एंड 1 फॉर हिज बायोग्राफी ऑफ अब्राहम लिंकन. इसके लिए इनको प्राइज भी मिल चुका है. ही रोट पोएम्स लाइक ग्रास, एनालिसिस, शिकागो एटसेट्रा. अब इस पोएम के बारे में थोड़ा बहुत मैं आपको बता दूं. फॉग इज अ वेरी स्मॉल पोएम. ये एक बहुत छोटी सी पोएट्री है, रिटन बाय कार्ल सैंडबर्ग. ही हैज डिस्क्राइब्ड द प्रोसेस ऑफ अराइवल ऑफ द फॉग इनटू अ सिटी. उन्होंने एक प्रोसेस बताया है किस तरीके से एक फॉग एक शहर में एंट्री करता है. ही हैज वेरी ब्यूटिफुली कंपेयर्ड इट टू अ कैट. और उन्होंने बहुत ही ब्यूटिफुली उस फॉग को कैट से कंपेयर किया है. अब देखिए स्टैंजा 1 में क्या लिखा है. द फॉग कम्स ऑन लिटिल कैट फीट, इट सिट्स लुकिंग ओवर हार्बर एंड सिटी ऑन साइलेंट हॉन्चेस एंड देन मूव्स ऑन. अब यहां पे फॉग का मतलब समझ लीजिए क्या है. इट इज अ थिक क्लाउड ऑफ टाइनी वाटर ड्रॉपलेट्स प्रेजेंट इन द एटमॉस्फेयर स्पेशली इन विंटर. हार्बर का मतलब है पोर्ट या डॉक. ऑन हॉन्चेस का मतलब है सिटिंग विथ नीस बेंट. अब इस स्टैंजा का मैं आपको एक्सप्लेनेशन बता दूं, इसका मतलब क्या है. द पोएट इज डिस्क्राइबिंग फॉग. पोएट यहां पे फॉग को डिस्क्राइब कर रहे हैं. फॉग इज थिक क्लाउड ऑफ टाइनी वाटर ड्रॉपलेट्स. हमें मालूम है ये जो ओस है ये पानी की बूंदों से बनती है. प्रेजेंट इन द एटमॉस्फेयर. इट इज जनरली सीन ड्यूरिंग द विंटर सीजन. और फॉग हमें कौन से सीजन में दिखाई देती है. स्प्रिंग नो, ऑटम नो, समर नो, विंटर यस, विंटर सीजन में. हियर द पोएट डिस्क्राइब द एडवांसमेंट ऑफ फॉग टुवर्ड द सिटी. यहां पे पोएट ने हमको बताया कैसे एक फॉग एक सिटी में एंटर कर रहा है एंड द हार्बर में. He says the fog comes like a cat. पोएट कहते हैं कि फॉग एक कैट की तरीके से एंट्री कर रहा है. Comes on its little feet. जैसे कैट के छोटे छोटे पैर होते हैं ऐसे फॉग एंट्री कर रहा है शहर में. This means the fog advances toward the city very slowly. इससे क्या पता चलता है कि फॉग बहुत ही धीरे शहर में एंटर कर रहा है. And calmly just like a cat. जैसे कैट बहुत ही चुपचाप शांति से इधर से उधर जाती है, उसी तरीके से फॉग ही बहुत ही कामली साइलेंटली धीरे धीरे जा रहा है. One never knows how and when the fog will enter the city. किसी को भी नहीं मालूम फॉग कब और कहां कैसे शहर में एंट्री करेगी. Therefore, fog is compared to the cat. इसीलिए फॉग को एक कैट से कंपेयर किया गया, which enters a home in an unpredictable manner. जो कि हमारे घर में जब कोई कैट हमारे घर में आती है तो हमें पता ही नहीं चलती है, उसी तरीके से फॉग भी. नेक्स्ट ही सेज, उसके बाद पोएट कहते हैं द फॉग सिट्स ओवर द होल ऑफ द सिटी एंड द कैट सिट्स साइलेंटली बाय फोल्डिंग हर लेग्स. और फॉग भी बिल्कुल उसी तरीके से शहर के ऊपर आके बैठ जाती है जिस तरीके से कैट अपने पैर मोड़ के बैठती है. एंड लुक्स अराउंड द नियर बाय प्लेसेस एंड थिंग्स. जैसे कि फॉग भी सारी चीजें इधर उधर देख रहा होता है जिस तरीके से कैट उधर उधर देखती है. सिमिलरली इट सीम्स दैट द फॉग साइलेंटली कवर्स द होल ऑफ द सिटी एंड द हार्बर. ऐसा लगता है कि फॉग ने पूरे शहर को ढक रखा है, पूरे हार्बर को ढक रखा है. एंड इज सिटिंग ओवर देम लुकिंग अराउंड लाइक अ कैट. और उनके ऊपर बैठ के वो उनको उस तरीके से देख रहा है जिस तरीके से कैट देखती है. आफ्टर अ वाइल द फॉग लीव द सिटी. उसकी कुछ देर बाद फॉग उस शहर से निकल जाता है एंड मूव्स ऑन, और आगे बढ़ जाता है. द पोएट सेज सो बिकॉज इट इज अ नेचुरल फिनोमेना
that fog does not stay at a place for a long. और पोएट कहता है ये तो एक नेचुरल फिनोमेना है, फॉग कहीं पर भी ज्यादा देर तक नहीं रुकता. एंड लीव द प्लेस आफ्टर अ फ्यू आवर्स, और फॉग कुछ ही घंटे बाद उस जगह से आगे बढ़ जाता है. सो हियर ऑल्सो द पोएट सेज दैट जस्ट लाइक द कैट, यहां पर पोएट कहते हैं कैट के ही जैसे फॉग भी उस प्लेस को साइलेंटली छोड़ देता है विदाउट बीइंग नोटिस्ड बाय एनीवन, बगैर किसी के देखे. कुछ लिटरेरी डिवाइसेस है इंपॉर्टेंट जो यहां पर यूज हुई हैं. पहली है मेटाफर. फॉग इज कंपेयर्ड टू कैट, जैसे कि ऑन लिटिल कैट फीट आपने पढ़ा होगा पोएम में, तो फॉग इज कंपेयर्ड टू कैट. दूसरी राइम स्कीम है, तो देयर इज नो राइम स्कीम फॉलोड. पोएम इज अ फ्री वर्स. एंजार्ममेंट का इस्तेमाल किया गया है. व्हेन अ सेंटेंस कंटिन्यूज टू नेक्स्ट लाइन इट सिट्स लुकिंग से लेकर देन मूव्स ऑन, कोई पंक्चुएशन बीच में नहीं है, इसलिए एंजार्ममेंट पोएटिक डिवाइस का इस्तेमाल हुआ है. और पर्सोनिफिकेशन क्या है? फॉग हैज बीन पर्सोनिफाइड, जैसे कि फॉग कम्स इट सिट्स, तो फॉग पर्सोनिफाई किया गया है. अब इस पोएम की मैं आपको समरी भी समझा दूं. The poets say that the fog which is generally seen during the winter season is coming towards the city. पोएट कहते हैं फॉग जो जनरली विंटर सीजन में ही देखा जाता है ये शहर की तरफ बढ़ रहा है और हार्बर की तरफ. किसके जैसे? जस्ट लाइक अ कैट. दिस मीन्स दैट इट इज अप्रोचिंग द सिटी इन अ वेरी साइलेंट मैटर. इसका मतलब कि वो बहुत ही शांति से शहर की तरफ बढ़ रहा है. सो दैट नो वन कैन नोटिस इट्स अराइवल. और साइलेंटली क्यों? ताकि कोई इसको देख ना पाए. He has compared its arrival to that of a cat. और पोएट ने फॉग के अराइवल को कैट के अराइवल से कंपेयर किया है. क्यों? बिकॉज अ कैट ऑलवेज एंटर्स अ प्लेस साइलेंटली, क्योंकि कैट बहुत ही शांति से किसी जगह के अंदर एंट्री करती है. नेक्स्ट उसके बाद पोएट कहते हैं द फॉग हैज कवर्ड द होल ऑफ द सिटी इन हार्बर. और फॉग ने पूरे शहर और हार्बर को ढक रखा है. And it appears as if it's sitting by folding its leg. ऐसा लग रहा है जैसे कि अपना पैर मोड़ के बैठा हुआ है. And looking around as the way a cat does. और किस तरीके से देख रहा है? जैसे कैट देखती है. When it sits on the haunches and looks around. At the end, और एंड में पोएट ने डिस्क्राइब किया डिपार्चर ऑफ द फॉग. फॉग कैसे वहां से जाता है. Which very silently, बहुत ही शांति से, and unpredictably, मतलब किसी को नहीं मालूम फॉग कब आया और कब जाएगा. अगेन सिमिलर टू द डिपार्चर ऑफ कैट vanishes. और ये डिपार्चर किससे कंपेयर किया? एक बार फिर से कैट से कंपेयर किया. तो ये बहुत ही छोटी सी पोट्री है, बहुत इजी है. अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो बहुत इजी तरीके से आपको समझ में आएगी. मैंने इसमें कुछ डिफिकल्ट वर्ड की मीनिंग आपसे शेयर की है, स्टैंजा का एक्सप्लेनेशन शेयर किया है, लिटरेरी डिवाइसेस शेयर की हैं और समरी शेयर किया है. सो आई बिलीव आपको जो भी डाउट होगा वो क्लियर हो चुका होगा. सो थैंक यू वेरी मच गाइस. हैव अ नाइस डे एंड बाय बाय.